नमस्कार दोस्तों, टीएनसी बुलेट सीरीज में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। जैसा कि आपको पता है कि हम टीएनसी बुलेट सीरीज अर्ली मॉर्निंग रोज आपके लिए लेके आते हैं एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक। बहुत सारे बच्चे जो है वो रील्स में अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, तो क्यों ना बच्चे जो है वो रील्स के साथ साथ जो है वो कुछ अच्छी इंफॉर्मेटिव जो है वो नॉलेज गेन करें और आगे वाली एग्जाम को जो है वो लास्ट एग्जाम में कन्वर्ट कर सके। लास्ट एग्जाम इन द सेंस कि अब की बार जो है वो आप एग्जाम में बैठो, फुल तैयारी के साथ में बैठो और आपकी जो है वो सिलेक्शन हो जाए, आपके लिए जो है वो लास्ट एग्जाम साबित हो। तो दोस्तों इसी के तर्ज पे जो है हम रोज आपके लिए एक नई क्लास लेके आते हैं और वो क्लास जो है वो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। बहुत सारे बच्चे जिस तरीके से कमेंट कर रहे हैं उस तरीके से जो है वो आपके लिए क्लास तैयार रहती है। जो बच्चे कमेंट करते हैं कि सर ये पढ़ा दो, तो वो टॉपिक भी हम जो है वो लेके आते हैं। आज हमारे पास में जो है वो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है वो टॉपिक हमने सेलेक्ट किया है, वो है दोस्तों हार्ट साउंड। हार्ट साउंड से जो है वो हर एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन कहाँ से निकल के आते हैं वो मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि क्वेश्चन कहाँ से जो है वो निकल के आते हैं। इससे क्या होता है, एक विजन होता है, एक पर्टिकुलर जो है वो ऑब्जेक्टिव आपके सामने बन जाता है कि क्वेश्चन यहाँ से निकल के आएगा और इस क्वेश्चन को जो है वो हमें पढ़ना है। साथ के साथ मैं बता रहा हूँ हर एक टीएनसी बुलेट सीरीज के आपको जो है वो एक नोट्स बनाने हैं और जिसके नोट्स जो है वो ज़्यादा अच्छे होंगे उसका सिलेक्शन के चांसेस जो है वो उतने ज़्यादा होते हैं, क्योंकि रिवीजन करने में जो है वो हेल्प हो जाती है। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं हमारे पास में टॉपिक हार्ट साउंड। हार्ट साउंड से जो है वो कौन कौन से क्वेश्चन पूछाते हैं उसके बारे में बता देता हूं दोस्तों। तो हार्ट साउंड से जो है बेसिकली हमारे पास में इसमें दो कैटेगरी से जो है वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कौन कौन सा? एक तो पूछाते हैं कि वाल्व कौन कौन से प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। पल्मोनरिक वाल्व कहाँ होता है, अरोटिक वाल्व कहाँ होता है, देन उसके बाद हमारे पास में एट्रोवेंट्रिकुलर वाल कहाँ होता है और वाल के जो है वो फ्लैप किस तरीके से जो है वो कहाँ पे होते हैं, इनके साउंड कहाँ पे हम सुन सकते हैं, कौन सी इंटरकोस्टल स्पेस पे हमें कौन सा साउंड जो है वो सुनता है, कौन सा वाल कब ओपन होता है, कब जो है वो क्लोज होता है, इससे क्वेश्चन पूछाते हैं। साथ के साथ S1 साउंड कब प्रोड्यूस होता है, S2 साउंड कब प्रोड्यूस होता है, एबनॉर्मल साउंड कौन कौन सी आती है, एबनॉर्मल साउंड कब जो है वो प्रोड्यूस होती है, ठीक है। किस किस के बीच में कौन कौन सी एबनॉर्मल साउंड प्रेजेंट होती है, एबनॉर्मल साउंड प्रेजेंट होने में कौन कौन सी जो है डिजीज कंडीशन होती है, रिगर्जिटेशन किसका होगा तब कौन सी साउंड प्रोड्यूस होगी, देन उसके बाद जो है वो हमारे पास में स्टेनोसिस होगा तो कौन सी साउंड प्रोड्यूस होगी। ये सारी चीजें यानी कि बहुत बड़ा टॉपिक है, इतना बड़ा टॉपिक है कि अगर इसको पढ़ाने बैठो तो कम से कम 3-4 घंटे लग जाएंगे। लेकिन दोस्तों मैं आपको शॉर्ट में जो है वो पूरी इंफॉर्मेशन दूंगा और साथ के साथ ये भी चैलेंज करूंगा कि उसमें आपको जो है वो पूरी चीज समझ में भी आ जाएगी, क्योंकि दोस्तों 17 साल का एक्सपीरियंस जो है वो यूं ही नहीं होता है। 25 एग्जाम फाइट करने का बेनिफिट हम यहीं पे लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो शुरुआत करते हैं। कॉपी पेन ले लीजिए, अपने जो है वो कान के रास्ते खोल लीजिए और पूरा कंसंट्रेशन, मैं आपसे ज्यादा नहीं मांग रहा, 15 से 20 मिनट मांग रहा हूं। 15 से 20 मिनट अच्छे तरीके से कंसंट्रेट होकर जो है मेरा साथ दे दीजिए। ये टॉपिक और इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है वो सारे जो है वो क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। आपके सामने एक बहुत अच्छा डायग्राम जो है वो आपको देखने को मिलेगा। ये है हमारे पास में हार्ट, जिसको दिल के नाम से भी जो है वो जाना जाता है और 90% बीमारियां आजकल की युवा पीढ़ी को इसी से रिलेटेड होती है। तो दोस्तों ये हमारे पास में जो है वो हार्ट है। हार्ट का बेसिकली काम क्या होता है दोस्तों? बहुत सारे बच्चे बोल देते हैं कि ब्लड को प्यूरिफिकेशन का काम करता है। जी नहीं दोस्तों, ब्लड का प्यूरिफिकेशन का काम इसका नहीं है। ये सिर्फ ब्लड को पंप करता है, एक तरीके से मोटर के रूप में काम करता है। ब्लड को पंप करेगा नहीं, ये ब्लड को खींचता है। ब्लड इसके अंदर ऑटोमेटिकली आता है, ये तो जो है वो सिर्फ पंप करने का काम करता है। दोनों एट्रियम पंप करेंगे तो दोनों वेंट्रिकल में चला जाएगा, दोनों वेंट्रिकल पंप करेंगे तो राइट वेंट्रिकल से ब्लड जो है वो लंग्स में चला जाएगा और लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड जो है पूरी बॉडी में जाएगा, अपर पार्ट में भी एंड लोअर पार्ट में भी। ये बेसिक इंफॉर्मेशन है, ठीक है। मोटा मोटी सरफेसली 1 मिनट में मैं जो है वो बताता हूं दोस्तों। सबसे पहले क्या होता है, ब्लड जो है वो कहां से आता है? बॉडी से आता है। बॉडी से कहां आएगा दोस्तों? बॉडी से ब्लड जो है वो सीधा आएगा यहाँ पे, इंफीरियर वेना केवा और सुपीरियर वेना केवा से जो है ब्लड आता है और सीधा कहां डालते हैं दोस्तों? उसको राइट एट्रियम में जो है वो डाला जाता है। सबसे पहले ब्लड जो है वो राइट एट्रियम में आता है। राइट एट्रियम से जो है वो एक वाल्व प्रेजेंट होते हैं जिसको हम बोलते हैं ट्राइकैस्पिड वाल्व। अभी याद नहीं हो रहा, कोई बात नहीं, इसको एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व भी बोलते हैं। यहां से ब्लड जो है वो सीधा कहां चला जाता है दोस्तों? राइट वेंट्रिकल में चला जाता है। यहां तक ब्लड जो है वो इंपेयर होता है। जैसे राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन करता है, देन पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा जो है वो ब्लड कहां चला जाता है दोस्तों? लंग्स के अंदर चला जाता है। लंग्स के अंदर ये जो है ब्लड प्यूरिफिकेशन होके जो है वो पल्मोनरी वेन के द्वारा जो है वो कहाँ आता है दोस्तों? लेफ्ट एट्रियम में आता है, ठीक है। लेफ्ट एट्रियम में आने के बाद फिर से यहाँ पे एक वाल्व प्रेजेंट होता है। ये वाल्व जो है वो कहाँ जाता है दोस्तों? जिसको मिट्रल वाल्व बोलते हैं। ये आता है हमारे पास में लेफ्ट वेंट्रिकल में। लेफ्ट वेंट्रिकल जैसे पंप करता है, ब्लड जो है वो कहाँ जाता है दोस्तों? ये अरोटा में जाता है, ठीक है। ये अरोटा में
और फिर ऊपर की साइड में चला जाता है जो कि अपर पार्ट को सप्लाई देता है, एंड देन उसके बाद नीचे की साइड में आता है जो कि पूरी बॉडी को जो है वो सप्लाई देती है। क्लियर, ये तो हो गया बेसिक ब्लड फ्लो। ठीक है, राइट साइड में हमारे पास में जो है वो इम्प्योर ब्लड, ठीक है, अनऑक्सीकृत जो है वो ब्लड होता है, और हमेशा लेफ्ट साइड में जो है वो ऑक्सीजन जो है वो ब्लड प्योर होता है, या प्योर ब्लड जो है वो इधर सर्कुलेट होता रहता है। क्लियर है, यहां तक चीज समझ में आ गई। 4 चेंबर है हमारे पास में, इनको याद रखिए। कौन कौन सा? राइट एट्रियम, जो याद रखने वाली चीज है, राइट एट्रियम, देन राइट वेंट्रिकल, क्लियर है, देन लेफ्ट एट्रियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल। ये हमारे पास में जो है वो 4 चेंबर है, और 4 ही जो है वो वाल्व आ जाते हैं। कौन कौन से? दोनों एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में एक एक वाल्व होता है। तो एक वाल्व तो जो है वो ये हो गया, एक वाल्व तो ये हो गया, दूसरा वाल्व ये हो गया, तीसरा वाल्व कौन का? राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में होता है। यहाँ पे एक वाल्व प्रेजेंट होता है जिसको पल्मोनिक वाल्व बोला जाता है। और चौथा वाल्व जो है वो लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल और अरोटा के बीच में होता है जिसको अरोटिक वाल्व बोला जाता है। क्लियर है? अब देखो इसको जो है वो हम थोड़ा सा रफली डायग्राम से जो है मैं आपको समझाना चाहूंगा, हार्ट के जितना तो नहीं। ये हमारे पास में जो है वो हार्ट है, ठीक है, ये हमारे पास में हार्ट है, और आई थिंक आपको अच्छा भी लगा होगा। ये हमारे पास में जो है वो हार्ट है। ये हो गया हमारे पास में राइट एट्रियम, ये हो गया हमारे पास में राइट वेंट्रिकल, ये हो गया लेफ्ट एट्रियम, और ये हो गया हमारे पास में लेफ्ट वेंट्रिकल। जो काम की चीजें चारों मैंने आपको चेंबर बता दिए जो कि याद रखने वाली चीज है। उसके बाद हमारे पास में एक वाल यहाँ पे होता है राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में, ठीक है। दूसरा वाल जो है वो यहाँ पे होता है लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में, ठीक है। इन दोनों को किस नाम से जानते हैं दोस्तों? एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल। नाम समझो, एट्रियो मतलब एट्रियम, ठीक है, ये दोनों, और वेंट्रिकल, एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में जो वाल प्रेजेंट होता है उसको बोलते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल। तो एक वाल तो ये हो गया और दूसरा वाल ये हो गया, तो एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल, ठीक है। अब इनके अलग अलग नाम है, 2 वाल हो गए एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल। राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल के बीच में प्रेजेंट होता है उसको ट्राइकेस्पिड वाल बोला जाता है, ट्राइकेस्पिड वाल बोला जाता है, ठीक है। और दूसरा होता है हमारे पास में लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में, इसको हम बाइकेस्पिड बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, एक केस्पिड भी जो है वो कहां से आया? केस्पिड होता है कप लाइक स्ट्रक्चर। जैसे मान लो ये वाल जो है वो इस तरीके से होता है, 3 कप बने हुए हैं, इसको बोलते हैं ट्राइकेस्पिड, 3 कप बने हुए हैं। और ये वाल जो है वो इस तरीके से होता है, इसको हम बोलते हैं बाइकेस्पिड। एक यही वाल ऐसा होता है जो बाइकेस्पिड होता है, बाकी सब ट्राइकेस्पिड ही होते हैं, मतलब 3 फ्लैप ही होते हैं। ये 3 ढक्कन होते हैं, इस पे 2 ही ढक्कन होते हैं, इसको बाइकेस्पिड बोलते हैं, इसको जो है वो ट्राइकेस्पिड बोलते हैं। बाइकेस्पिड वाले का दूसरा नाम भी होता है जिसको हम बोलते हैं दोस्तों मिट्रल वाल, मिट्रल वाल, ठीक है, याद रखा जाएगा। ये हो गया हमारे पास में एट्रियो वेंट्रिकुलर, एट्रियो वेंट्रिकुलर, एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में वाल है उसको एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल बोलते हैं। एक हो गया हमारे पास में ट्राइकेस्पिड, एक हो गया हमारे पास में बाइकेस्पिड। क्लियर हो गया? अब उसके बाद में आता है हमारे पास में एक वाल प्रेजेंट होता है कहां पे? राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में। तो पल्मोनरी आर्टरी के बीच में है, इसको हमने बोला पल्मोनिक वाल। क्या बोला दोस्तों? पल्मोनिक वाल। और एक होता है हमारे पास में लेफ्ट वेंट्रिकल और अरोटा के बीच में, इसको हमने बोला अरोटिक वाल, अरोटिक वाल। क्लियर है? यहां तक चीज समझ में आ गई। अब चलो आगे बढ़ते हैं और जो है वो इस वाल को जो है वो समझते हैं, कहां कहां पे कौन कौन सी चीज सुनाई देती है, वो सारी चीजें भी क्लियर करेंगे और आगे भी जो है वो बढ़ेंगे। फटाफट अपने नाक कान आंख मुंह सब जो है वो खोल के रखिएगा। ये हो गया हमारे पास में वाल्व। वाल क्या होते हैं दोस्तों? देयर आर 4 वाल इन द हार्ट, यानी कि हार्ट के अंदर जो है वो 4 वाल्व होते हैं। कौन कौन से होते हैं? 2 होते हैं हमारे पास में एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल और 2 होते हैं हमारे पास में सेमील्यूनर वाल। एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल, जैसा मैंने आपको पहले बताया था, एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में जो वाल प्रेजेंट होता है उसको हम बोलते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल। ये वाला और ये वाला जो है वो हो गया एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला दोस्तों? ट्राइकेस्पिड वाल या फिर बाइकेस्पिड वाल, ठीक है, बाइकेस्पिड वाल और ट्राइकेस्पिड वाल। बाइकेस्पिड वाले का दूसरा नाम है मिट्रल वाल। क्लियर? ये चीज हो गया। दूसरा हो गया सेमील्यूनर वाल। सेमील्यूनर वाल कहां प्रेजेंट होता है? पल्मोनिक वाल, पल्मोनिक वाल और अरोटिक वाल, ठीक है, ये होता है हमारे पास में सेमील्यूनर वाल। यहां पे जो है वो अच्छी तरीके से देखिए, यहां पे देखिए, यहां पे सारी चीज जो है वो समझ में आ जाएगी। ये हो गया हमारे पास में फर्स्ट, जिसको हमने क्या बोला दोस्तों? ट्राइकेस्पिड वाल। ये देखो, ये ट्राइकेस्पिड वाल है, इसमें 3 फ्लैप है। यहां पे हमारे पास में राइट वेंट्रिकल और पल्मोनिक आर्टरी के बीच में है, इसको हमने बोला पल्मोनिक वाल। क्लियर? उसके बाद में हमारे पास में इस एट्रियम और यहां पे जो है वो लेफ्ट वेंट्रिकल और अरोटा के बीच में है, जिसको हमने बोला अरोटिक वाल। और लास्ट आ गया हमारे पास में
लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में, जिसको बोला हमने मिट्रल वॉल। आई थिंक सारी चीज जो है वो क्लियर हो गई होगी। क्लियर, ये सारी चीजें यहाँ पे एक बार वो देख लिए। ये राइट एट्रियम है, राइट एट्रियम से जो है ब्लड आता है हमारे पास में ट्राइकैस्पिड वॉल के द्वारा, इसको हमने 1 नंबर दे दिया। राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल के बीच में होता है। फिर राइट वेंट्रिकल और पल्मोनिक आर्टरी के बीच में दूसरा होता है, जिसको हमने बोल दिया दोस्तों पल्मोनिक वॉल। क्लियर, उसके बाद ब्लड प्योर होकर वहां पे आ जाता है। लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में होता है, जिसको हमने बोल दिया मिट्रल वाल्व। इसको हम बाइकैस्पिड वाल्व के नाम से भी जो है वो जानते हैं, बाइकैस्पिड वाल्व के नाम से भी जो है वो जाना था। लेफ्ट वेंट्रिकल और अरोटा के बीच में एक वाल्व होता है, जिसको बोलते हैं अरोटिक वाल्व। ठीक है, अब ये वाल्व जो है वो किस तरीके से काम करते हैं, क्या क्या करते हैं, और इससे कौन कौन सी साउंड जो है वो प्रोड्यूस होती है, जो कि हम आगे पढ़ेंगे हार्ट साउंड के रूप में। क्लियर है। अब देखो होता क्या है बेसिकली, देखो यहीं पे चीज समझ लिए। सबसे पहले क्या होता है, एट्रियम से ब्लड जो है वो किस में जाएगा, राइट वेंट्रिकल में। अब हार्ट पंप किस तरीके से करता है, इसको जरूर समझो। अगर आपने हार्ट को पंप करते हुए देखा है तो अच्छी बात है, नहीं देखा है तो मैं बताता हूं। दोनों एट्रियम एक साथ कॉन्ट्रैक्शन करते हैं, दोनों वेंट्रिकल एक साथ कॉन्ट्रैक्शन करते हैं। मतलब इस तरीके से होता है, इस तरीके से दोनों एट्रियम एक साथ कॉन्ट्रैक्शन करते हैं और दोनों वेंट्रिकल जो है वो एक साथ कॉन्ट्रैक्शन करते हैं। तो ये दोनों वेंट्रिकल जो है वो एक साथ कॉन्ट्रैक्शन करेंगे तो ब्लड जो है वो नीचे की तरफ आएगा, तो दोनों एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल जो है वो ओपन हो जाएंगे। एट्रियो वेंट्रिकुलर क्यों बोला, एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में, इसलिए दोनों एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल कौन कौन से, ट्राइकैस्पिड और बाइकैस्पिड दोनों ओपन हो जाएंगे। ठीक है, ओपन होते ही क्या हो गया, ब्लड जो है वो किस में चलाएगा, राइट वाला जो है वो राइट वेंट्रिकल में चलाएगा, लेफ्ट वाला लेफ्ट वेंट्रिकल में चला जाएगा। ठीक है, उसके बाद जैसे वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन करते हैं, अच्छा एक चीज ध्यान रखना, सिस्टोल, कॉन्ट्रैक्शन एंड डीपोलराइजेशन ये तीनों एक ही चीज है, और डायस्टोल, रिलैक्सेशन, रिपोलराइजेशन ये तीनों एक चीज है। तो कहीं कंफ्यूजन हो जाना, ठीक है, क्योंकि मैं कुछ बोल रहा हूं, कोई दूसरा टीचर कुछ बोल दे कि सर ने तो सिस्टोल बोला था और उसने जो है वो कॉन्ट्रैक्शन बोल दिया। एक ही चीज है, सिस्टोल बोल दो, कॉन्ट्रैक्शन बोल दो, या फिर हमारे पास में डिपोलराइजेशन बोल दो। क्लियर, या फिर जो है वो रिलैक्सेशन बोल दो, डायस्टोल बोल दो, या रिपोलराइजेशन बोल दो, तीनों चीजें जो है वो हमारे पास में सेम ही है। तो जैसे ब्लड यहाँ पे, अब देखो लेफ्ट वेंट्रिकल जैसे कॉन्ट्रैक्शन करता है, तो लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन करेगा तो ये दोनों वाल बंद हो जाएंगे, एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल कौन कौन से, ट्राइकैस्पिड और बाइकैस्पिड दोनों बंद हो जाएंगे। अगर बंद नहीं होंगे तो वापस बैक फ्लो हो जाएगा ना, तो ये दोनों बंद हो जाएंगे, और दोनों बंद हो जाएंगे तो ये दोनों कॉन्ट्रैक्शन करेंगे तो ब्लड कहां जाएगा, राइट वेंट्रिकल वाला जाएगा पल्मोनरी आर्टरी में, और लेफ्ट वेंट्रिकल वाला जाएगा दोस्तों अरोटा के अंदर। क्लियर है, फिर से रिपीट कर रहा हूं, एक चीज देख लेना यहाँ पे कैसे कैसे जाएगा दोस्तों। जैसे हमारे पास में लेफ्ट वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्शन किया या राइट वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्शन किया, राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन करेगा तो ये ट्राइकैस्पिड वाल तो बंद हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यूं फ्लैप है तो ये बैक फ्लो नहीं जाने देगा, अच्छी बात है। और ये बैक फ्लो नहीं जाएगा तो जैसे हमारे पास में जो है वो एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल बंद होते हैं तो एक साउंड प्रोड्यूस होते हैं जिसको हम बोलते हैं S1 साउंड। समझ में आया? जैसे एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल जो है वो क्लोज होते हैं उसको हम बोलते हैं S1 साउंड, जिसको हम बोलते हैं लब साउंड। क्लियर है? अब उसके बाद में दोनों वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन के ब्लड पूरा का पूरा जो है वो कहां चला गया, पल्मोनरी आर्टरी में एंड अरोटा में। राइट वेंट्रिकल वाला ब्लड जो है पल्मोनरी आर्टरी में चला गया, लेफ्ट वेंट्रिकल वाला ब्लड जो है वो किस में चला जाएगा, हमारे पास में अरोटा में चला जाएगा। क्लियर होगी दोनों चीज। अब उसके बाद में क्या होगा, जैसे ही रिलैक्स होंगे तो ये पल्मोनरी वाल और ये अरोटिक वाल दोनों ढक्कन की तरह, जैसे टंकी का ढक्कन नहीं होता, टंकी का पानी लेने के बाद हम उसको बंद कर देते हैं तो ढप की आवाज आती है। तो जैसे दोनों रिलैक्सेशन हुए, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल दोनों रिलैक्सेशन हुए, दोनों ढक्कन बंद हो जाते हैं। कौन कौन से, पल्मोनरी आर्ट वाला भी और अरोटिक वाल वाला भी, दोनों वाल बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से एक ढप की आवाज आती है, जिसको हम बोलते हैं दोस्तों S2 साउंड। इसको बोलते हैं डब साउंड। इसीलिए हार्ट की दो ही नॉर्मल साउंड होती है, लब साउंड एंड डब साउंड। ठीक है, तो ढप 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 डब डब लब डब लब डब लब डब लब डब, इस तरीके से सुनाई देती है। समझ में आ गया? सारी चीज शीशे की तरह क्लियर होगी। फिर से फटाफट एक सेकंड के लिए रिवीजन कर देता हूं। हमारे पास में चारों चैम्बर समझ में आ गए, चारों वाल कहां कहां प्रेजेंट है वो सारी चीज समझ गए। दोनों एट्रियम ने कॉन्ट्रैक्शन किया, ब्लड कहां चला गया, वेंट्रिकल के अंदर। दोनों वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्शन किया तो राइट वेंट्रिकल वाला तो चला गया पल्मोनरी आर्टरी में ब्लड, और लेफ्ट वेंट्रिकल वाला चला गया अरोटा के अंदर। दोनों ने जैसे कॉन्ट्रैक्शन किया, एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल बंद हो गए। एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल कौन से, ट्राइकैस्पिड और बाइकैस्पिड। बाइकैस्पिड का दूसरा नाम मिट्रल वाल, तो कंफ्यूज नहीं होना। दोनों बंद हो गए, साउंड प्रोड्यूस हुई लब। ठीक है, इसको S1 साउंड कहते हैं, नॉर्मल साउंड होती है। कब बंद हुई ये आपको चीज समझ में आएगी। तो जैसे लेफ्ट वेंट्रिकल ने पूरा ब्लड बाहर फेंका, जैसे ये दोनों रिलैक्स हुए, देन उसके बाद क्या होगा, यहां से जो पल्मोनरी आर्टरी से बैक फ्लो से ब्लड वापस ना जाए और अरोटा से ब्लड वापस ना जाए, तो पल्मोनरी आर्टरी वाला वाल भी बंद हो जाएगा और अरोटिक वाला वाल भी बंद जो है वो बंद हो जाएगा, ढप की आवाज आएगी। इसको हम बोलते हैं डब साउंड।
तो ये लब डब की जो है वो साउंड होती है। अब इसकी थ्योरी को जो है वो समझ लेते हैं और सारी चीज को जो है वो क्लियर कर लेते हैं। आई थिंक आपकी इमेज जो है वो क्लियर हो जाएगी। सबसे पहले एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल, मैंने पहले बताया था एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल मतलब एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में जो वाल प्रेजेंट है उसको हम बोलते हैं एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल। दो होते हैं, ट्राइकैस्पिड और बाइकैस्पिड, या दूसरा नाम हो गया मिट्रल वाल। क्लियर है? अब देखो फटाफट इसको रिवीजन करने की जरूरत है। लोकेटेड किस किस के बीच में होता है? राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में, ऑलरेडी आपको बता दिया था। हैज 3 लीफलेट्स, 3 लेफ्ट्स होते हैं। एक चीज ध्यान रखना, सबके 3 लीफलेट्स ही होते हैं, सिर्फ और सिर्फ मिट्रल वाल के जो है वो 2 लेफ्ट्स होते हैं। तो यहां तक कोई दिक्कत को नहीं है, सारी चीज क्लियर हो जाएगी। सब में आपको 3 लेफ्ट्स जो है वो बताना है। ये क्या करता है? प्रिवेंट बैक फ्लो ऑफ ब्लड इनटू राइट एट्रियम ड्यूरिंग द वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन या सिस्टोल। जैसे वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन करेगा, ये देखो जैसे वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन किया तो इसके बैक फ्लो को जो है वो रोकेगा। ये चीज आपको पहले से बता दी। क्लियर? देन उसके बाद आता है हमारे पास में सेकंड, दैट इज कॉल्ड मिट्रल वाल। ये कहां प्रेजेंट होता है मिट्रल वाल? फटाफट बताइए। लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में, लोकेटेड बिटवीन लेफ्ट एट्रियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में। इसके कितने लीफलेट्स होते हैं? 2 लीफलेट्स होते हैं। याद रखना, इसी के 2 लीफलेट्स होते हैं, बाकी सबके जो है वो 3 लेफ्ट्स होते हैं। ये क्या करेगा? जैसे लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन करेगा तो उसको ब्लड को जो है वो लेफ्ट एट्रियम में नहीं जाने देगा। प्रिवेंट बैक फ्लो इनटू लेफ्ट एट्रियम ड्यूरिंग सिस्टोल, लेफ्ट वेंट्रिकल जैसे कॉन्ट्रैक्शन करेगा तो लेफ्ट एट्रियम में नहीं जाने देगा। क्लियर? ये हो गया हमारे पास में एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल। 2 वाल हमारे पास में कंप्लीट हो गए, ट्राइकैस्पिड और बाइकैस्पिड, जिसका दूसरा नाम है मिट्रल वाल। अब आ गया हमारे पास में सेमिल्यूनर वाल। सेमिल्यूनर वाल कहां प्रेजेंट होते हैं दोस्तों? ब्लड वेसल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। कौन कौन से? पल्मोनरी आर्टरी में और अरोटा के अंदर जो है वो होते हैं। पल्मोनरी आर्टरी में प्रेजेंट होता है उसको पल्मोनिक वाल बोलते हैं, और अरोटा के अंदर जो प्रेजेंट होता है उसको अरोटिक वाल बोलते हैं। देखो पल्मोनिक वाल ये कहां प्रेजेंट होता है दोस्तों? राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में, लोकेटेड बिटवीन राइट वेंट्रिकल एंड पल्मोनरी आर्टरी के बीच में होता है। ये क्या करता है दोस्तों? जैसे रिलैक्सेशन होगा, यानी कि वेंट्रिकल सिस्टोल हो जाएगा, जैसे रिलैक्सेशन होगा वेंट्रिकल सिस्टोल होने के बाद में, ठीक है, आफ्टर वेंट्रिकल सिस्टोल जैसे हमारे पास में होगा तो ब्लड को बैक फ्लो से रोकता, पल्मोनरी आर्टरी से वापस ब्लड ना जाए। बैक फ्लो प्रिवेंट राइट वेंट्रिकल आफ्टर वेंट्रिकल सिस्टोल, आफ्टर बोला, आफ्टर वेंट्रिकल, ये था ड्यूरिंग, ठीक है, ये होता आफ्टर वेंट्रिकल सिस्टोल जो है, वेंट्रिकल जैसे कंप्लीट होगा उसके बाद बैक फ्लो नहीं होने देता है। अरोटिक वाल कहां प्रेजेंट होता है? लेफ्ट वेंट्रिकल और अरोटा के बीच में, बिटवीन द लेफ्ट वेंट्रिकल एंड अरोटा। अच्छे तरीके से सारी चीज समझा दी, इसलिए आप फटाफट जो है वो इसको कर सकते हो। ये क्या करता है? लेफ्ट वेंट्रिकल में वापस ब्लड आने से रोकता है जो अरोटा में चला गया है। क्लियर है? अब देखो हार्ट साउंड जो है वो कितनी प्रोड्यूस होती है। अब देखो ये तो चीज समझ में आ गई। अब देखो वाल बंद होते हैं तो मैंने आपको वहां पे भी बता दिया था, जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल बंद होते हैं, जैसे लेफ्ट वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्शन किया या वेंट्रिकल्स ने कॉन्ट्रैक्शन किया, देन उसके बाद साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको हम फर्स्ट हार्ट साउंड कहते हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड जिसको S1 साउंड के नाम से जानते हैं। ये कब प्रोड्यूस होती है दोस्तों? क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल, जो दोनों एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल थे, ठीक है, ये दोनों एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल थे, ये दोनों क्लोज होने पे फर्स्ट साउंड प्रोड्यूस होती है, जो कि मैंने आपको पहले से ही बता दिया था। ठीक है, देन उसके बाद डिस्क्रिप्शन, लब साउंड कैसे सुनाई देती है? लब साउंड होती है, क्योंकि ये दोनों बंद होते हैं, लब साउंड। ठीक है, देन क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल, एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल जब क्लोज होते हैं तब साउंड सुनाई देती है मिट्रल वाल और ट्राइकैस्पिड वाल। बिगिनिंग द सिस्टोल, यानी कि सिस्टोल जैसे कॉन्ट्रैक्शन हुआ, सिस्टोल या कॉन्ट्रैक्शन या डिपोलराइजेशन तीनों एक ही चीज है। जैसे सिस्टोल हुआ, सिस्टोल शुरू होने से पहले ही जो है वो सुनाई देती है, क्योंकि जैसे सिस्टोल शुरू हुआ दरवाजे बंद और आवाज चालू होगी, S1 साउंड, लब साउंड। क्लियर? सेकंड आता है जिसको हम बोलते हैं S2 साउंड, इसको डब साउंड के नाम से जानते हैं। डब क्यों? क्योंकि ब्लड जो है वो ढक्कन जैसे बंद होता है, ढप, टंकी का जैसे ढक्कन बंद होता है वैसे होता है। ये कब होता है दोस्तों? ये सेमिल्यूनर वाल जब बंद होते हैं, कौन सा? अरोटिक और पल्मोनिक वाल बंद होते हैं, कब होते हैं? एंड ऑफ सिस्टोल, सिस्टोल जब पूरा हो गया तो जैसे डायस्टोल, या इसको अर्ली डायस्टोल बोल दो, या स्टार्टिंग डायस्टोल बोल दो, या एंड ऑफ सिस्टोल बोल दो, तब जैसे बंद हुए देन वहां पे साउंड प्रोड्यूस होती है। ये साउंड हायर पिच होती है, शॉर्टर ड्यूरेशन होती है, और ये पिच लो पिच होती है, लॉन्गर ड्यूरेशन होती है। हर एक लाइन से एग्जाम में क्वेश्चन आया था, इसका चाहे स्क्रीनशॉट लेके रखो, चाहे कैसे पढ़ो मुझे नहीं पता, हर एक लाइन से मैंने पूरा अच्छी तरीके से जो है आपको समझा दिया है कब S1 साउंड प्रोड्यूस होती है, कब S2 साउंड जो है वो प्रोड्यूस होती है। क्लियर? अब उसके बाद में ये जो हमारे पास में वाल बंद हो रहे हैं उसको हम सुनेंगे कैसे? अरोटिक वाल कहां होता है? पल्मोनिक वाल कहां होता है? मिट्रल वाल कहां होता है? इससे भी एग्जाम में जो है बहुत बार क्वेश्चन आते हैं। तो एडिशनल हार्ट साउंड को, चल पहले एडिशनल हार्ट साउंड को ले लेते हैं कि ये तो हो गया हमारे पास में S1 साउंड और S2 साउंड। अब कुछ एबनॉर्मल साउंड भी होती है, एडिशनल हार्ट साउंड भी होती है, वो कौन कौन सी होती है? तो दोस्तों एक होती है S3 साउंड और एक होता है S4 साउंड।
ठीक है। अब ये S3 साउंड और S1 साउंड कब प्रोड्यूस होती है, इसको ध्यान रखना दोस्तों। S3 साउंड प्रोड्यूस होती है हमारे पास में जब हमारे पास में जैसे S2 साउंड खत्म हो गया, ठीक है, S1 साउंड फिर उसके बाद S2 साउंड, जैसे S2 साउंड खत्म हो गया उसके बाद क्या होगा, सडनली ब्लड अगर एट्रियम से वेंट्रिकल में जाएगा, सडनली ब्लड फ्लो करेगा, तो उसके बाद हमें एक साउंड सुनाई देती है जिसको हम S3 साउंड कहते हैं। कब सुनाई देगा, S2 के बाद में सुनाई देगा S3 साउंड। लो पिच साउंड होती है, ये कब सुनाई देता है, देखो, रैपिडली फिलिंग द वेंट्रिकल ड्यूरिंग अर्ली डायस्टोल कॉमन इन यंग इंडिविजुअल एंड एथलेटिक्स, यानी कि सडनली एथलेटिक्स क्या बहुत ज्यादा दौड़ लगाते हैं तो उनमें कार्डिक आउटपुट जो है वो ज्यादा होता है, तो उसकी वजह से वो क्या करता है, उनको ब्लड की डिमांड ज्यादा होती है, तो सडनली एट्रियम से ब्लड जो है वेंट्रिकल में जाता है, सडन सी फटाक से बढ़ जाता है। मान लो एक तो धीरे धीरे पानी गिलास में पानी डालें और एक सडनली डाल दें, तो सडनली वाली चीजें जो है वो डालते हैं तब होता है ये वॉल्यूम ओवरलोड, कार्डिक आउटपुट या हार्ट फेलियर में जो है वो सुनाई देता है। मैं इंडिकेटेड हार्ट फेलियर और वॉल्यूम ओवरलोड में जो है वो सुनाई देता है। नेक्स्ट आता है हमारे पास में फोर्थ हार्ट साउंड। फोर्थ हार्ट साउंड कब सुनाई देता है दोस्तों, फोर्थ हार्ट साउंड सुनाई देता है, ये भी लो पिच साउंड होता है, ये S1 से पहले सुनाई देता है। अब S1 कब था, जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल जो है वो क्लोज होते हैं उससे पहले। इसमें क्या करते हैं दोस्तों, इसमें हमारे पास में एट्रियल जब कॉन्ट्रेक्शन होता है तो अगर हमारे पास में जो वेंट्रिकल, ये तो सडनली भर रहा था, ठीक है, लेकिन अगर हमारे पास में वेंट्रिकल स्टिफ हो जाए या वेंट्रिकल की में जगह कम हो जाए, हाइपरट्रोफी हो जाए, तो उसको भरने में दिक्कत आएगी। पहले तो खाली जगह थी इसलिए सडनली भर रहा था, वो तो S3 साउंड था। अब क्या होगा, वेंट्रिकल में जगह नहीं है तो प्रेशर से एट्रियम से जो है वो हमारे पास में साउंड, प्रेशर से जो है ब्लड भेजा जा रहा है, उसको बोलते हैं S4 साउंड। एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन फोर्सिंग ब्लड इनटू द स्टिफ वेंट्रिकल, वेंट्रिकल जब स्टिफ हो जाएंगे तो उस कंडीशन में, जैसे फॉर एग्जांपल वेंट्रिकल हाइपरट्रोमी या इस्चीमिया। समझने की बात इतनी है, यू समझो S1 साउंड S2 साउंड पता चल गया। S3 साउंड क्या होता है कि अगर मान लीजिए बहुत ज्यादा ब्लड वॉल्यूम बढ़ गया, एथलेटिक्स हो गया, कार्डिक आउटपुट बढ़ गया, हार्ट फेलियर होगा, तो एट्रियम से सडनली ब्लड जो है वेंट्रिकल में चला जाएगा, वेंट्रिकल खाली है, ठीक है, तो सडनली ब्लड जो है वेंट्रिकल में जाएगा तब साउंड प्रोड्यूस होती है, उसको हम बोलते हैं S3 साउंड, और ये S2 के बाद में सुनाई देती है। क्लियर है। देन उसके बाद हमारे पास में आ गया, ये कब सुनाई देती है, हार्ट फेलियर में, वॉल्यूम ओवरलोड में, एथलेटिक्स एडल्ट्स में। क्लियर। सेकंड आएगा S4 साउंड। S4 साउंड कब सुनाई देती है, ये S1 से पहले सुनाई देती है, उल्टा। और ये कब होता है, जब हमारे पास में एट्रियम से ब्लड वेंट्रिकल में जाने में दिक्कत कर रहा है, वहां पे प्रेशर से ब्लड भेजा जा रहा है, तब हमें S4 साउंड सुनाई देती है। क्लियर है। अब उसके बाद आता है हमारे पास में ऑस्कल्टेशन एरिया ऑफ हार्ट साउंड, यानी कि हार्ट साउंड हम कहां पे ऑस्कल्टेशन कर सकते हैं। एग्जाम में इससे बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है अच्छे तरीके से। अब देखो, हर वाल जो है वो अलग अलग सुनाई देता है। अरोटिक वाल कहां सुनाई देगा, पल्मोनिक वाल कहां सुनाई देगा, ट्राइकेस्पिड वाल कहां सुनाई देगा, और मिट्रल वाल कहां सुनाई देगा। तो वन बाय वन करके जो है वो ले लेते हैं। ये आप इमेज देख लो दोस्तों, इस तरीके से हमारे पास में एक छोटा सा मैं यहाँ पे हार्ट बना रहा हूं। ये हार्ट इस तरीके से होता है, राइट, इस तरीके से हार्ट होता है। तो ये हमारे पास में जो है वो, ये अरोटिक वाल इधर से जाता है, ये पल्मोनिक वाल, और ये हमारे पास में एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल। एक बेसिक आपके पास में इमेज बन गई कि ये हमारे पास में हार्ट जो है वो सैचुरेटेड, या यूं समझ लो कि हार्ट जो है वो यहाँ पे सैचुरेटेड होता है। ठीक है, यहाँ पे समझे, इस तरीके समझ में आ जाएगा। हार्ट जो है वो यहाँ पे सैचुरेटेड होता है। अब देखो, सबसे पहले हम बात है अरोटिक वाल। अरोटिक वाल कहां सुनाई देगा, अरोटिक वाल लेफ्ट वेंट्रिकल से निकल के यहां से निकल के जाता है, यानी कि आप यूं इमेज करके देखो, अरोटिक वाल यहां से निकल के यूं जाता है। ठीक है, यहां से निकल के ये जो मेरा राइट वाला पोर्शन है यहां तक घूम के जाता है। तो अरोटिक वाल के ध्यान रखना दोस्तों, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में सुनाई देगा नियर स्टर्नम, लेकिन राइट साइड में सुनाई देगा। एक यही ऐसा साउंड है जो कि राइट साइड में सुनाई देगा। फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो हमारे पास में अरोटिक वाल और पल्मोनिक वाल है वो सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में सुनाई देंगे, लेकिन जो अरोटिक वाल है वो यूं घूम के जाती है तो ये राइट साइड में सुनाई देगा। ये हमारे पास में स्टर्नम आ गई, ये जो बटन वाली चीजें हैं, यहाँ पे जो हड्डी है सामने वाली, उसको स्टर्नम बोलते हैं, आपको बताइए। तो सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, इंटरकोस्टल स्पेस कौन सा, जो रिब्स के बीच में है उसको बोलते हैं, रिब्स के बीच में जो स्पेस है उसको बोलते हैं इंटरकोस्टल स्पेस। तो सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस के बीच में जो है वो हमें सुनाई देता है। ठीक है, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस राइट साइड नियर द स्टर्नम। क्लियर है, सेकंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस नियर द स्टर्नम।
पल्मोनिक एरिया का कहां सुनाई देगा, सेम चीज बस लेफ्ट कर देना, सेकंड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस नियर द स्टर्नम, ये इधर सुनाई देगा, लेफ्ट साइड में सुनाई देगा, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस स्टर्नम के बिल्कुल पास में। अब देखो ट्राइकेस्पिड और बाइकेस्पिड जो है वो बिल्कुल नीचे की साइड में आते हैं, तो ट्राइकेस्पिड जो है वो सुनाई देता है हमारे पास में फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे, ठीक है, और स्टर्नम के पास में, क्योंकि ये 4 चेंबर है, तो राइट साइड में होगा, ट्राइकेस्पिड किधर है, राइट साइड में स्टर्नम के पास में है, और बाइकेस्पिड किधर है, इधर है, एक्जिला की साइड में है, ठीक है, तो वो सुनाई देता है मिड क्लेविकुलर लाइन, ये हमारे पास में क्लेविकल है, क्लेविकल के बीच में एक लाइन खींचो जो बिल्कुल जाती है, उसको बोलते हैं मिड क्लेविकुलर लाइन। तो सबसे पहले हम ट्राइकेस्पिड को लेते हैं, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे सुनाई देता है नियर द स्टर्नम, नियर द स्टर्नम, स्टर्नम के बिल्कुल पास में फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे, और मिट्रल वाल कहां सुनाई देता है, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस द मिड क्लेविकुलर लाइन, लेफ्ट साइड में, सारे लेफ्ट साइड में सुनाई देते हैं, अरोटिक शिफ्ट फोर शिफ्ट जो है वो राइट साइड में सुनाई देता है, सारे जो है वो नियर स्टर्नम सुनाई देते हैं, मिट्रल वाल जो है मिड क्लेविकुलर में सुनाई देता है। रटोगे नहीं समझ में आएगा, समझोगे पूरी चीज क्लियर हो जाएगी, कुछ भी चीज को जो है वो रटना नहीं है। एक अर्ब जो है वो पोजीशन और आती है जिसको हम समझेंगे अभी, फिर सारी चीज जो है वो क्लियर हो जाएगी। सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ सारे इंटरकोस्टल में हमारे पास में जो है वो आ जाएगा, यहां तक चीज समझ में आएगी। सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछे गए मिट्रल वाल के लिए पूछे गए, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस मिड क्लेविकुलर लाइन लेफ्ट साइड, ध्यान रखना, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। अब उसके बाद आता है यहाँ पे, ये डायग्राम में देखो, सबसे पहले ये हो गया अरोटिक, अरोटिक वाला कहां सुनाई दे रहा है दोस्तों, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। अब मुझे बताइए अरोटिक वाला कहां सुनाई दे रहा है, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस राइट साइड। पल्मोनिक वाला कहां सुनाई देता है, पल्मोनिक सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट साइड। अर्ब पॉइंट होता है वो सुनाई देता है हमारे पास में S1 और S2 के बीच में होता है, जो कि थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस पे सुनाई देता है। ये 2 पे, ये 2 पे, ये 3 पे, ये 4 पे, ये 5 पे, अच्छे तरीके से याद रह जाएगा, 2 2 3 4 5। अब देखो इसकी अभी निमोनिक सारी चीज समझ में आ जाएगी, ठीक है। अर्ब पॉइंट कहां सुनाई देता है हमारे पास में, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल स्पेस, थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस नियर एक्सटर्नल लाइन। ट्राइकेस्पिड वाला कहां सुनाई देगा, अब मैंने आपको बताया था कि नियर द स्टर्नम, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस, और सबसे लास्ट में कौन सा सुनाई देता है, मिट्रल, वो होता है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस मिड क्लेविकुलर लाइन लेफ्ट साइड में। क्लियर। अब देखो ये इमेज ध्यान को, ऑल पीपल एंजॉय टाइम मैगजीम, यानी कि सारे लोग जो है वो टाइम मैगजीम, टाइम्स ऑफ इंडिया सबसे ज्यादा पढ़ा जाता है, आपको पता है, और सारे लोग जो भी प्रोफेशनल है कहते हैं टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ रहा है, तो टाइम्स ऑफ इंडिया मैगजीन जो है वो सबसे ज्यादा एंजॉय करते हैं। ऑल पीपल एंजॉय टाइम मैगजीन, ठीक है। तो देखो ऑल मतलब अरोटिक, पीपल मतलब पल्मोनिक, ई फॉर अर्ब पॉइंट, टी फॉर ट्राइकेस्पिड, एम फॉर मिट्रल वाल। तो आपको टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ना है जिससे आपको अलग लगेगा, ऑल पीपल एंजॉय टाइम मैगजीन, ठीक है। अरोटिक वाल सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस राइट साइड, पल्मोनिक वाल सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट साइड नियर द स्टर्नम, अर्ब पॉइंट थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस नियर द स्टर्नल लाइन लेफ्ट साइड, ट्राइकेस्पिड फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस नियर द स्टर्नम लेफ्ट साइड, मिट्रल वाल फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस मिड क्लेविकुलर लाइन लेफ्ट साइड में। क्लियर है, यहां तक चीज समझ में आ गई, बहुत अच्छी बात है। अब आ जाता है एबनॉर्मल साउंड, ठीक है। एबनॉर्मल या मर्मर साउंड कौन कौन से होते हैं, तो दोस्तों मर्मर साउंड और एबनॉर्मल साउंड जो है वो दो ही तरीके से सुनाई देते हैं। यहाँ पे दो टर्म्स में काम में लगूंगा, एक होता है स्टेनोसिस, एक होता है रीगर्जिटेशन। स्टेनोसिस क्या होता है, जैसे हमारे पास में लूमन है, अगर ये छोटी हो जाए, जैसे ये कोई ल्यूमन है, ठीक है, ये कोई ल्यूमन है, अगर ये ऐसे हो जाए तो ये हो गया हमारे पास में स्टेनोसिस, यानी कि बिल्कुल नेरो होगी, ठीक है। और रीगर्जिटेशन क्या होता है, बैक फ्लो, ठीक है, बैक फ्लो होते हैं रीगर्जिटेशन। समझ में आ गया। अब देखो एबनॉर्मल हार्ट साउंड को भी देख लेते हैं, फिर इस टॉपिक को जो है वो हम यहाँ पे खत्म कर देंगे आगे चल के, ठीक है। तो एबनॉर्मल साउंड कौन कौन सी होती है, मर्मर और एबनॉर्मल साउंड जो है वो कौन कौन सी होती है। हार्ट मर्मर कौन सी होती है, हार्ट मर्मर होती है कि ब्लड फ्लो या तो हम स्टेनोसिस से जा रहे हैं या फिर रीगर्जिटेशन से जा रहे हैं, तब हमें जो है वो सुनाई देती है, इसको हम बोलते हैं दोस्तों मर्मर साउंड, ठीक है। कैसे, या तो वाल्व स्टेनोसिस हो जाए, नैरोइंग हो जाए, या फिर वाल्व रीगर्जिटेशन हो जाए, या कंजेनाइटल हार्ट डिफेक्ट हो जाए, उसकी वजह से जो है वो हमें हार्ट मर्मर साउंड जो है वो सुनाई देती है। हार्ट मर्मर साउंड जो है वो दो तरीके की होती है, कौन कौन सी, सिस्टोलिक मर्मर और डायस्टोलिक मर्मर। अब देखो सिस्टोलिक मर्मर कब सुनाई देती है, सिस्टोलिक मर्मर जो हमें S1 और S2 के बीच में सुनाई देती है, और वो कब सुनाई देगी दोस्तों, वो सुनाई देगी हमारे पास में, जैसे फॉर एग्जांपल अरोटिक स्टेनोसिस हो गया, अरोटिक वाल जो है या अरोटिक आर्टरी जो है वो नेरो हो गई, या मिट्रल रीगर्जिटेशन हो गया,
अब इसको समझो, आप इस डायग्राम को समझो इस तरीके से, जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारे पास में 4 चैम्बर हो गए, ठीक है। सिस्टोलिक मर्मर, सिस्टोलिक मर्मर मतलब सिस्टोल कॉन्ट्रैक्शन कर रहा है, तब हमें कौन सी साउंड जो है वो सुनाई देगी। अब साउंड दो कंडीशन में सुनाई देगी, कब, या तो स्टेनोसिस या रिगर्जिटेशन। अब किसका स्टेनोसिस होगा, किसका रिगर्जिटेशन होगा, इसमें थोड़ा सा दिमाग लगा लो, फिर आप कभी भी नहीं बोलोगे। सिस्टोलिक मर्मर, जैसे लेफ्ट वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्शन किया, ठीक है, या दोनों वेंट्रिकल मान लो, वैसे लेफ्ट वेंट्रिकल में बार बार इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मेन रोल जो है लेफ्ट वेंट्रिकल का ही होता है। तो जैसे लेफ्ट वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्शन किया, तो लेफ्ट वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्शन किया तो ब्लड कहां जाता है, अरोटा में जाता है, राइट। और कहां जाएगा, पीछे अरोटिक वाल, यहां पे जो हो बैक फ्लो ना हो जाए, ठीक है। लेकिन मर्मर साउंड कब सुनाई देगा, या तो अरोटिक स्टेनोसिस हो जाए, तो अरोटिक स्टेनोसिस हो जाएगा तो ब्लड जो है वो अरोटा में नहीं जाएगा क्योंकि नैरो हो गई। दूसरी चीज मिट्रल रिगर्जिटेशन, ये यहां पे बैक फ्लो हो जाए तो ब्लड जो है वापस से जो है वो लेफ्ट वेंट्रिकल में चला जाएगा, तो ये होता है सिस्टोलिक मर्मर। अब देखो डायस्टोलिक मर्मर, डायस्टोलिक मर्मर कब सुनाई देगा, मतलब जैसे ही हार्ट जो है वो रिलैक्स हो गया तब हमें साउंड सुनाई देगा। ये कब सुनाई देते हैं, S2 और S1 के बीच में सुनाई देगा। कैसे, जैसे डायस्टोल हुआ देन उसके बाद क्या होगा, अरोटा में जो ब्लड गया था, ध्यान से, अरोटा में ब्लड गया वो वापस बैक फ्लो हो जाएगा, अरोटिक रिगर्जिटेशन हो जाएगा। जैसे डायस्टोल हुआ ब्लड वापस बैक फ्लो हो जाएगा, कोई रटना नहीं है। या फिर क्या होगा, हमारे पास में मिट्रल स्टेनोसिस हो जाएगा। मिट्रल स्टेनोसिस क्यों, क्योंकि जैसे हमारे पास में ब्लड जब रिलैक्स होता है तो ब्लड एट्रियम से वेंट्रिकल में तो आता ही है, जब वेंट्रिकल रिलैक्स हो गया तो ब्लड इसमें तो आएगा, तो अगर मिट्रल स्टेनोसिस हो जाएगा तो दिक्कत करेगा, ठीक है। तो ये कंडीशन होती है हमारे पास में सिस्टोलिक मर्मर और डायस्टोलिक मर्मर। मुझे नहीं लगता इसके बाद जो है वो आपको कोई कंफ्यूजन होगा, ठीक है। ये हमारे पास में जो है वो हार्ट मर्मर के जो है वो सारे पॉइंट्स यहाँ पे दे रखे हैं। उसके बाद आता है हमारे पास में दोस्तों दैट इज कॉल्ड क्लिनिकल कंडीशन रिलेटेड टू हार्ट वाल। हार्ट वाल से रिलेटेड जो है वो कौन कौन सी जो है वो कंडीशन आती है। पहले आती है दोस्तों वाल्व स्टेनोसिस, जो कि मैंने आपको बताया था, कोई भी वाल्व अगर नेरो हो जाए जिसको हम बोलते हैं वाल्व स्टेनोसिस। अरोटिक स्टेनोसिस होता है, मिट्रल स्टेनोसिस होता है। सेकंड आता है वाल्व रिगर्जिटेशन, वो मैंने आपको बताया था बैक फ्लो जो होने लगता है उसको हम बोलते हैं रिगर्जिटेशन। नेक्स्ट आता है प्रोलैप्स। प्रोलैप्स का मतलब होता है अपनी जगह से हट जाना, उसको हम बोलते हैं प्रोलैप्स। क्लियर है। देन उसके बाद कंजेनाइटल वाल डिफेक्ट। कंजेनाइटल वाल डिफेक्ट में क्या होता है कि जन्मजाति वाल जो है वो बने ही ना हो, या फिर जो है वो दोनों एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में कोई वाल बन जाए, या दोनों एट्रियम के बीच में कोई वाल बन जाए, तो वो होता है कंजेनाइटल वाल डिफेक्ट। क्लियर है दोस्तों। तो आज की क्लास जो है वो यहीं खत्म होती है। नेक्स्ट क्लास में नई चीजों के साथ में मिलेंगे। तब तक के लिए दोस्तों ऑल द बेस्ट। हर एक लाइन पे अगर आप जाओगे, बड़े टॉपिक को छोटा करना बड़ा मुश्किल है। मैंने मेरा पूरा एफर्ट डाला है कि उसको छोटा भी करे और आपको ये चीज जो है वो समझ में भी आए। लेकिन मैं 100% कह सकता हूं, अगर आप इसको ध्यान से देखोगे, मन लगा के देखोगे, तो 100% जो है वो समझ में आएगी। इसी तरीके से हम आगे बढ़ते रहेंगे, नेक्स्ट टॉपिक लेते रहेंगे। तब तक के लिए दोस्तों ऑल द बेस्ट, हैव ए नाइस डे। थैंक यू सो मच।